यहाँ कितना शोर हो रहा है। अरे ये तो किसी के स्नोर करने की आवाज है। लगता है कोई बहुत गहरी नींद में सो रहा है। लेकिन क्या आपको पता है कि हम ये नॉइजी नॉइजेस करते क्यों हैं? तो चलिए आज मैं आपको इस नॉइजी क्वेश्चन का आंसर दे देती हूँ। Why do we snore? हम खराटे क्यों मारते हैं? स्नोरिंग एयरवे में थोड़ी रुकावट के कारण होते हैं। जैसे ही हम सोते हैं हमारी मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं और एयरवे छोटा हो जाता है। इससे तालू यानी कि पैलेट और थ्रोट की टिश्यूज में वाइब्रेशन हो सकती है, जिससे स्नोर यानी कि खराटों की आवाज पैदा हो सकती है।